Okay, today we are experimenting with wind noise protection. तो ये एक टेस्ट राइड है, एक छोटा सा जुगाड़ किया है देखने के लिए कि ये वर्क करता है कि नहीं। चिन स्ट्रैप पे मैंने मास्क लगा दिया है वाटर कॉटन का। उससे क्या होगा कि नीचे से जो वॉइस अभी तक जा रही थी कैमरे के अंदर, आई एम होपिंग कि वो रिड्यूस होगी या फिर जितना मैक्सिमम एलिमिनेट हो सके। लेट्स सी कितना इम्पैक्ट पड़ता है। इफ इट वर्क्स इट शुड वर्क। हवा में अभी भी हल्की सी ठंडक है। यहाँ तो अभी स्पीड स्लो है तो उतना पता नहीं चलेगा। अभी नेक्स्ट जो हम लेफ्ट लेंगे यहाँ से थोड़ा सा आइडिया लगेगा इम्पैक्ट का। लेट्स सी। ऑन दिस रोड उम्मीद है कि यहाँ जो विंड नॉइज पहले आती थी नीचे, इसकी वजह से कम हो गई होगी। इट्स अ विंडी डे टुडे। ऑलरेडी काफ़ी विंड है, चल रही है अच्छी खासी। हेलमेट में तो अच्छी खासी जा ही रही होगी। इस सेक्शन में विंड नॉइज फील होता था पहले, इस स्पीड पे एटलीस्ट, जो मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि नहीं होना चाहिए। आई कैन फील अ लिटिल बिट ऑफ कोल्ड विंड इन माय नेक। तो उससे भी मुझे आइडिया लग रहा है कि कहाँ है कहाँ नहीं है। टिक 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 टिंग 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 टिंग। इस भाई का ऊबर ही नहीं आ रहा।